के चल के बंदे को नहीं मार। लाइफ में रख कर देंगे तो क्या करूंगा। अच्छा ठीक। पढ़ने जाएगा ਨੂੰ ਯਾਰ ਨਾ ਚੇਂਜ ਕਰ ਚੈਨਲ ਦਾ ਰਾਜਨ ਵਾਈਟੀ ਰੱਖ ਜਾਂ ਵਨ ਪੀਸ ਵਾਈਟੀ ਕੱਲਾ ਰੋਜਰ ਰੱਖਿਆ ਰੋਜਰ ਵਾਈਟੀ ਰੱਖੇ ਤੇ ਫਿਰ ਵੀ ਠੀਕ ਲੈ ਉਹਦਾ ਫੁੱਲ ਮਾਡਲ ਹੈ मॉडल चैनल का नाम सोल मॉडल है। ਆਹੋ ਤੇ ਮੈਂ ਸੋ ਮਾਡਲ ਲਿਖਿਆ ਇਹ ਤੇ ਐਂਡ ਆ ਜਿੱਦਾਂ ਇਹਦਾ ਤੇ ਮੈਂ 2-3 ਕਰੋੜ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬਰ ਹੁੰਦੇ ਆ ਇਹ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਕਿੰਨਾ ਉਤਰਿਆ ਗਿਆ ਤੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਲਾਤਾ ਹੀ देना होता है उतरेगा ही बात किया ਮੈਂ ਵੀ ਉਤਰ ਹੀ ਗਿਆ ਕਰੋ ਲੂਟ जो करने की जरूरत नहीं वो काम नहीं करना पहले गाड़ी जाके तो मुझे मारने लगी अच्छा गन ही नहीं मिल रहा है। चलते I need a scope. मैं टू से छुट्टे आ चला परिवार तो छुट्टे दिन बार देखिए नहीं हाँ यार मैं तो हेडफोन ही लाए मेरी आवाज ही नहीं सुनी मैं कह दिया ना दिन देखा तो क्या है चैनल नहीं देखे आ गया ओ तेरी बंदे ने Watch out! रिएक्शन के बावजूद भी मैं आयरन साइड ना मैं नॉक किया ही ना ओके विलन वाइट आ गया कोई जे आप ही मारता है तो शॉट बन जाना जी मुझे पड़ा है, मुझे पड़ा है। एक मिनट आएगा बंदा क्या करते हैं जोरो नहीं Watch नहीं out! बोलते उन्होंने की प्रॉब्लम है लो 5% पहुंच गए मेरे को 5% आएगा जी तू नॉक करता ही फॉलो Awesome. बोलते ही तो मैं तो चल बता ये लाने भाई अच्छा सा गन दे दो मुझे। मेरे ब्रो पास ये क्रेट लगी मैं ज़्यादा किल्ला यू उससे जॉर्ज को यही सामने के देख रेट Marked a location. यार कार्नेटिव चल रही भाई बंदे कहाँ पर मार करो। पता नहीं ब्रो जितने तक मार ली
भाई स्टाइल का हिम्मत चाहिए भाई, पैसा दे दो। ये ले कम है। Marked a vehicle. भाई थोड़ा सा स्टाइल करो ना। ये लो I got supplies. चीनी क्या आनली? चीनी क्या आनली? ଆଉ କଣ? ये बाबा ଖାଇବା ପାଇଁ କିଣିକି ଆଣିଲି। अरे ମାଛ ତରକାରୀ, ମାଛ ତରକାରୀ। ब्रो रुको मेरे लिए। स्किल तुम हमें रिकॉल करते हो बाद में रश करना, फिर हम तुझे रिकॉल करते हैं। Watch out. क्या यार मैं तो ऑन द रील बात विलेन भाई भाग गया, भाई भाग गया। नंबर 4 मत रुकना, नंबर 4 यार मत रुकना। Don't give up. Your teammates can Okay. still recall you. और नंबर 1 इन्हें फिनिश कर दो। नंबर 1 सब मर गए क्या? अरे यार मेरी भाई इक्वल पर क्या था? हाँ तुम भाग ना, कॉल करके आना। जॉर्ज पुल वाले पे चला जा, जॉर्ज पुल वाले पे चल। बंदे होंगे कहाँ पर? नहीं है ऊपर पे नहीं है। सीधा जाना, जल्दी जल्दी। पूछ मारना, छक्के करना, ठीक है? बंदे। भाग। कहाँ जाएगा? एक घाट का वाले पे जाऊंगा। रहता हूँ 7 मिनट आएंगे तो भाई यहाँ पर भी बंदे थे। भाई चिंकी वाले पे चला था, वो चिंकी वाले पे चला था। कहाँ पर तो बंदे थे भाई? भाई यहाँ पर बंदे प्लेयर मारा हुआ है। लेन पर दूर तक और फिर ये कौन से टायर के ऊपर? देखा था Excellent work. जान तो फिर ओपन Not a problem. उनका नाम सारा क्या है? विलेन फाइट ओके ओ बंदे। भाई भाग वेरी क्लियर वर्ड चल रहा है यार। भाई भागना क्या है? भाई पैरोशूट में भी बहुत सारी चीजें लगना है, वो भी पता भी रह गया ये। 2 मिनट खाने कोई नहीं है तो I'm recalling a teammate. यहाँ पर ही रहेंगे। Thanks.
वही बड़ी दाब भी नहीं फैल्कॉन बुलेट ले बगी ना बगी नहीं भाई काम जाओ एक तो रुक जाओ। ये बड़ी लगा इनको बिल्कुल लगा चल ना इधर मेरा पता चल गया यार रुक भाई यहाँ पर यूजी पूरा होगा। ना क्या I got supplies. नहीं चल आपा साइकिल पे आपा चिंकी स्क्वायर हाउस चलेंगे नहीं भाई साइकिल क्या हमारी दूर चलो चलते हैं गड्डी का Marked a vehicle. हाँ जी नूर ले आऊँगा कौन बंदा अच्छा वो क्या यार हाँ भी साइकिल पे आऊँगा नूर सीधा ही आई थे गलत लाइन चल पर ओ। बैकपैक ले I जा got भाई। supplies. और कितना आ गया अरे भाई एक और ही अब भाई अकेला क्यों जा रहे हो? भाई हम Awesome. तो अपन गड्डी गड्डी खेल लेंगे चला गड्डी चुकते तो पहुंच जाता क्या क्या ये देखते नहीं खत्म बस आ गड्डी चुक खत्म Marked a vehicle. और गड्डी चौक पे चिंकी स्क्वायर हाउस चल चली बगी On my way. और बाकी बगी का प्लेटफॉर्म तू साइकिल पे चल जा साइकिल में लग गया बंदा रुक फिनिश ना करी पर आज इधर गया कार पे रुको भाई मैं आ रहा हूँ रुको। और हर तो साइकिल दे जा भरावा साइकिल ते दे जा एक से ऑफिस ਚ ਕੱਲੇ ਪਤੇ ਨਾਲ ਗੱਡੀ ਕੇ ਲੈ ਗਿਆ साइकिल कितने का वे ताजा थे क्या पहिए की चुप विद पुल के मैं बगी पता नहीं कैसे चला रही रुको टाइम बहुत पे नंबर 4 आ गई लेट मी ड्राइव ब्रो बैठ करो कुछ नहीं है जी गिरी कोड उस वाले से भाई तेरे को Watch out. ये रखी का ले कोड वाले आओ ब्रिज ब्लॉक करो और बैंक के ऊपर काम करो तो हो जाने चाहिए होते सेटअप पौड़िया तो तू कहने क्लोज सच ठीक है ਤੇ ਟੱਚ ਹੁੰਦੇ ਤੇ ਕੋੜੀਆਂ ਚ ਉਹ ओके ਇਹ ਜਾਂ ਫਿਰ ਸਾਰੇ ਹੀ ਵਿੱਚ ਸੈਂਟਰ ਚ ਹੋ ਜਾ ਕੁੱਖ ਨੇ ਕੁਝ ਤੇ ਆਈ ਜਾਣੇ ਕਿ ਸਾਈਡ ਤੋਂ ਆਇਆ थॉट सो इधर आज ही ना कैंप का ਆਹੋ ਆਦਰ ਆ ਚੁੱਕਾ ठीक है कोई ऑब्स्टैकल हैगा ਉਹ ਟੱਕਦੇ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਯਾਰ जरूर एक भाई एमओ डीलर थोड़ा लगे सा दे दो टक्कर भाई 5.56 का। नहीं है हम तरीका है मेरा ठीक ठाक लगे Marked a location. बंदे में जामा पौड़ियां च हां इत्थे जी इत्थों मैं पौड़ियां भी मार सकदा जे कोई रोड तो है रोड आ भी ला सकदा
भाई नंबर का तू पीछे रहना पर ਗੱਡੀ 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 ਦੋ ਗੱਡੀਆਂ ਆਉਂਦੀਆਂ कटी दो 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 ओए M4 पीछे Awesome. मारो Marked a location. लो ओके ओके Watch भाई out. वो पूरा Watch out. स्टेयर ते नूर स्टेयर ते नंबर 4 में ते आ गई पापा Marked a location. ओए की ओपी आजा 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 रेव दे ਕਿ ਅੰਨ ਤੇ ਮਾਰੇ ਨਹੀਂ मारता बाबू नंबर 4 ने मारता के भाई उसको रिवर्स दे ब्रो नंबर 4 यारो तू फिशरी और मैंने नॉक किया भाई मुझे दे देना थोड़ा लूट। Awesome. ਚਾਰ ਗ੍ਰੇਡ ਜਾ ਰਿਹਾ ਬਾਕੀ ਦੋ ਕਿੱਥੇ ਵੇ यार तो एक बैरल वाला मिशन नहीं ਇਸ ਬਾਕੀ ਗ੍ਰੇਡ ਦੋ ਕਿੱਥੇ ਆ ते एक मगर ही मैं लाश छड़ी मैं पहले ही लाश छड़ी ये तो कितने किलो मिले एक मिलिया ना मैं स्कार पूरा गिरे तो मैं कारण है ये अलग ही क्रेड ਪਰ ਫਿਰ ਦੂਸਰਾ ਹੋ ਰਿਹਾ फिर रोहित आजा आई ये शिक्षक आईडीपी कैंप ਓਕੇ और एक लूट क्रेट कहां पर? Marked a भाई यहाँ पे से location. बंदे बोलते हैं, अरे बोलते हैं। तो बहुत तो होता है सारी मार यार से मेरे कर गया स्टेयर पे को बंदे जाए वाला इधर I need a scope. ओए गड़ी और रुक ਮੈਂ ਨਾ ਕਰ ਮੇਰੀ ਹਾਲਤ ਬਣੀ Enemies ahead. ਅਕਸਰ ਪਾਣੀ ਹੈ Help. क्लोज करना है ब्रो Marked a location. ब्रो हाँ बाबा रैप चाहिए पर ये की बॉडी इतना है मार किया बराबर बंदे एक ही। पता है देख फिर लोड हो उसके तू ऊपर ही जाना ब्रो डैमेज एक बॉडी लाया मेरे नहीं मेरी से दैट भाई नीचे कूद चुका है वो नीचे यहाँ पर। Marked a location. कोई हाँ भाई एक था। चलो जोन ये वाले कार दूर मेरे मार का कोई नहीं कोई नहीं दे रहा रोहित यूएसडी क्या होगी और कोई ले ला नंबर 4 बनाया बैठ ब्रो नहीं भाई चलो मैं भाग के जाऊंगा। रुको भाई एक बार रुको। ना ये तेरी ना बात उनके साथ बैठ जाओ कोई नहीं मत करो
ਤੇ ਭਰਾਵਾ ਬਾਤ करके के बाहर पैदा भाई तो ये लेके जाना पड़ती है ਛੱਡਣੀ ਪੜਦੀ ਹੈ Watch out! ਇਹ ਮਗੀ ये और एक्शन अच्छे पूरी को गति जा चलो लाइए ओ लाते का ਸਾਰੇ भाई रुको रुको मेरे लिए रूट रखो भाई। ले जाए चलो चलो और ये पूरी ਸਾਰੇ ਲੈ ਗਏ हम डर क्या भी तो आती जी में वो दे लो के दे दिया मैं चलो किया हो रोहित में मार्क देखो ठीक है जो नंबर 1 के पीछे जा हेलो अब चला यार वो फोन दे एंड कर दे कितना मगर हुआ है इस प्राइस पे ਕਿੰਨੇ 10 ਜਾਂ ਕਿੱਥੇ ਗਏ ਡਿਗਰੀ ਪੂਰੀ ਸਹੀ ਹੁੰਦੀ मैं ये भी करने में मैं बस अपने लिए 3 चार्जर बच गया ਹੈ मैंने ਉਹਨੇ ਡਿਗਰੀ ਦੇ ਹੱਟ ਮਾਰੇ मेरी एक स्पेलिंग पूरी खाली नहीं हुई ਕੋ ਕੰਗੀ ਦਾ हील करके जगने और रोजर लेके जा फ्यूल खत्म करता ट्यूब खत्म हो गया ले जाना ले ਜਿੱਥੇ ਬਣਾਵੇ ये ना पौधे आगे स्टे ही करना वा चलो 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 हील सारे ने कर लिया वा जिन्ने कर लिया वा वो ड्राइव करे गड्डी जिन्ने नहीं कर करे कर वो सिद्धे कोठिया में कर चलो रुको भाई और ड्रॉप के एक पर रुको कार के ऊपर रुको। हाँ बंदे हैं रुको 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 गाड़ी नहीं ਇੱਥੇ ਰੁਕਣ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਘਰ ਪਹਿਲਾਂ ਮੰਡੀਏ ਜਾ ਕੇ ਬੰਦਾ ਮੈਂ ਘਰ ਮੰਡਾ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਬੰਦਾ भाई रुको रुको मेरे लिए रुको भाई भाई रुको रुको। ਹੈ ਨਾ ਤੇ एक ਥੱਲੇ ਹੀ ਬੈਠੇ ਆਹੋ ਉਹ ਯਾਰ ਰੱਬ ਦੇ ਛਾਲ ਮਾਰ ਕੇ ਜਾਨ ਬਚ ਤੇ ਬੈਠਾ ਹੈ ਕੰਮ ਕਰੋ ਧਿਆਨ ਨਾ ਜਾਏ ਉਹ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ यार तुम चार के निकलो नहीं अरे यार Mark the vehicle. भाई किसी के पास स्नाइपर है नहीं ब्रो Marked a location. यार मैं साथ पहले खेल खेलते हैं मेरा सिलसिला क्लोज ਇਹਦਾ ਬ੍ਰਿਜ ਤੇ ਵੀ ਕੈਂਪ ਕਰਕੇ ਬੈਠੇ ਹੁਣ ਬ੍ਰਿਜ ਤੇ ਪੌੜੀਆਂ ਤੇ Watch out! वो एक डेक के ना पे मतलब कि बेचते हैं ब्रिज से बंदा जा तो करे ब्रिज तो डेक के ना पे इतने तरफ बेचते हैं कि ना पे सकता है भाई मैं ड्रॉप लूट के मेरा डायमेंशन है टीम में फिर
वो तो कर दिया भाई एमके पड़ा हुआ है, कौन सी ले टीममेट्स वाला ऐसा डाला ये सारे सारे रुक के कर लो ਪਿੱਛੇ ਨੂੰ ਭੱਜਿਆ Watch out! ਚਲੋ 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 ब्रिज का लेंथ ਮੇਰੀ ਜੋ ਚੁੱਪ ਬੰਨ ਕਰ ਚੁੱਕਾ ना नहीं आई क्यों हो रहा है इधर पे लग गया ਕਿੱਥੇ वो रैम पे उसका क्या और भी अच्छा यो कितने ब्रिज के ਬੰਦਾ रहती हूँ खोल चुके हैं ये खोलते नाम हाँ तू ले Watch out! पीछे ਲੈ ਜਾਵਾਂਗੇ जान वो नो Marked इधर a ना आ जाना location. थैंक्स गरीब पड़ा है कितना मो चाहिए लेकिन जरूरी बता Marked a location. वो मैं समझ लूँ कोई यार कर ले दिन पर मेरे को सोना हो गया कहाँ पर Watch वो out! ले बिल्कुल Marked a आगे location. नंबर पर तुम किल करना लेट कितने हैं हाँ बिल्कुल Watch मेरे out! सामने वॉल्ट नेट छोड़ दे नेट छोड़ते कहाँ है ओके यार मुझे उड़ रहा है अंडर के भाग लोगों को We're the समझ best.